त कहियो हमरे गलिया आवा हो ये काली जकटिया वाला। अरे अरे क्या बात है सर, वाह। लेकिन सर ये गाना ऐसे नहीं है। तब कैसे है बे? सर वो गाना है ते कहियो हमरे गलिया आवा हो ये हरियर का टी-शर्ट वाला। अबे हरियर का टी-शर्ट वाला कब निकल गया बे? बेटा ये कोई मैच ना हुआ। अरे सर मैच क्यों नहीं होगा? अभी आप कैसे अपने वाला मैच करवा दिए हैं, वैसे इसको भी मैच करवाइए। ओ अच्छा, अपने वाले जैसा मैच करूं? रुक करता हूँ। तेरी तो हुआ मैच। अरे सस्ते मास्टर पगला गए हो का, आते ही मारने लगे। सही दबाया हूँ। बेटा ये तेरा भूल है। तुझे क्या लगता है मैं तुझे गाने के लिए मारा हूँ? फिर याद कर कल क्या किया था? अरे कल मैं क्या किया था? अरे हाँ सर, मैं कल आपसे 4 प्रश्न पूछा था, लेकिन सर आप मेरे एक भी प्रश्न का सही उत्तर नहीं दे पाए थे। फिर? अरे फिर क्या? कोई भी प्रश्न का सही उत्तर ना देने पर कौन मार खाता है ये तो पता ही है आपको। साहब नालायक कहीं का, कल तू बहुत उल्टा सीधा प्रश्न पूछ के घर भाग गया था ना। आज देखता हूँ कैसे जाएगा तू। और हाँ, तुझे बहुत गाने में इंटरेस्ट है ना, तो बेटा आज तू मुझे गाना ही सुनाएगा। अरे सर आप सिर्फ बोलो, कौन सा गाना सुनाऊं? अबे नालायक कहीं का, ऐसा वैसा गाना नहीं सुनाना है। जिस नाम से बोलूं उस नाम से तुझे गाना सुनाना है। अरे ठीक है सर, ठीक है, आप सिर्फ पूछो। बेटा तू ना मुझे चल यस से गाना सुना। यस से? ये लो सुनो। सुना है नहीं आवा? सुना है नहीं आवा? हाँ क्या है बोल। अरे सर ये गाने का लाइन है कि आज चौकी पे पूरी बेलेदा। अबे तेरी तो, क्यों बे तेरे घर पे चकला नहीं है क्या? अरे सस्ते मास्टर ये गाना है। अबे ये गाना है कि खाना है? आज चौकी पे पूरी बेलेदा। अबे हट, चल तू जी से सुना। सर अच्छा मजाक कर लेते हैं। क्या बोला बे? अरे सर ये गाने का लाइन है, सुनो। गोरी फूले जारी बाड़ू पापा के पारी बाड़ू लगलू पासारे तू ते पाक पियर फराक वाली कच कच मारा ताड़ू आँख पियर फराक वाली। अरे वाह बेटा, तुझे नहीं लगता तू गाने में ज्यादा ही इंटरेस्ट ले रहा है? अरे नहीं सर। चल चल कोई बात नहीं है। पीके, क्या तू ये गाना हम सबको हिंदी में सुना सकता है? अरे सर पीके नाम है मेरा, पीके। अबे तेरी तो, जितना पूछू उतना जवाब दे, ज्यादा ओवर राइटिंग करने की जरूरत नहीं है। सॉरी सर। अब चल यही गाना हम लोगों को तू हिंदी में सुना। सर आप अच्छा मजाक कर लेते हैं। क्या? अरे सर गाने का लाइन है। ओ अच्छा अच्छा, चल सुना सुना। गोरी फूले झरी है तू पापा के पैरी है तू लगी तू बिखरने अपना पंख पीला फराक वाली मारती है फटाफट तू आँख पीला फराक वाली। अरे वाह, गाने में तो तेरा बहुत टैलेंट है। काश पढ़ाई में भी होता। अरे पढ़ाई में भी टैलेंट है सर, बिना टैलेंट के यहाँ तक पुगा हूँ। कहाँ तक पुगा है? अबे सुअर कहीं का, एक ही क्लास में तू 3 साल से पढ़ रहा है। अरे तो सर ये आपकी गलती है ना। मेरी गलती कैसे? आपको मुझे इसके आगे वाले क्लास में बैठाना चाहिए। हाँ बैठाऊंगा, क्यों नहीं। पहले 100 नंबर लेके आ। क्या 100 नंबर? वो पुलिस वाला क्या? अबे तेरी तो, अबे नालायक कहीं का, एग्जाम वाला 100 नंबर, बुर्बक कहीं का। चल लास्ट सुना, लेकिन याद रहे ये जो सुनाएगा ये मुझे जमना चाहिए, नहीं तो बेटा कल वाला हिसाब आज तेरा बराबर कर लूंगा। अरे ठीक है पूछो।
चल तू मुझे का से सुना। कहाँ से? अरे यार कहाँ से क्या सुनाऊं? कागज कलम दवात ला लिख दो दिल तेरे नाम। नहीं यार इस पे तो सुअर बना के मारेगा। सर हिंदी में या भोजपुरी में? बेटा तू गाना मुझे किसी भी भाषा में सुना, लेकिन गाना मुझे जमना चाहिए। हाँ ठीक है सर, लो सुनो। अरे काली काली साड़ी पर कढ़ाई नहीं होती है, पूजा की याद में पढ़ाई नहीं होती है। क्या हुआ सर, जमा की नहीं? रुक बताता हूँ तेरी तो।